अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे ईद उल अधा की, जिसे हम कुर्बानी की ईद कहते हैं। ये ईद इस्लाम की दो बड़ी ईदों में से एक है और उसकी जड़ें सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ईमान और कुर्बानी के इस वाक़े से जुड़ी हैं, जो 4000 साल से ज़्यादा पुराना है। लेकिन ये ईद सिर्फ जानवर ज़िबा करने का नाम नहीं, इसके पीछे एक बहुत बड़ी तारीख, एक अजीम इम्तिहान और इंसानियत के लिए रहती दुनिया तक का पैगाम छपा है। वो किस्सा शुरू होता है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से, जिन्हें अल्लाह ने अपना खलील यानी दोस्त का लक़ब दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बहुत आजमाइशों में डाला। उन्हें आग में डाला गया, वो कामयाब हुए। उन्हें अपना वतन छोड़ना पड़ा, वो छोड़ दिया। लेकिन सबसे बड़ा इम्तहान वो था जो बुढ़ापे में आया। अल्लाह ने उन्हें 86 साल की उम्र में बेटा दिया, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। एक बाप की ज़िंदगी का सहारा, आंखों का नूर। बुढ़ापे में अल्लाह ने उन्हें बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से नवाजा। जब इस्माईल जवान हुए तो हज़रत इब्राहीम ने ख्वाब देखा कि वो अपने बेटे को अल्लाह के हुक्म से ज़िबा कर रहे हैं। नबी का ख्वाब सच्चा होता है। ये अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ा इम्तिहान था। हज़रत इब्राहीम ने ये बात अपने बेटे को बताई। कुरान में आता है कि हज़रत इस्माईल ने जवाब दिया, अब्बा जान, आपको जो हुक्म मिला है वो कर गुजरे। इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। सोचें, एक बाप और बेटा दोनों अल्लाह के हुक्म के आगे सर झुका देते हैं। जब हज़रत इब्राहीम छुरी चलाने लगे तो अल्लाह ताला ने फरिश्ते के ज़रिए जन्नत से एक मींढा भेजा और फरमाया, ए इब्राहीम, तुमने ख्वाब सच कर दिखाया। हम नेक लोगों को ऐसा ही बदला देते हैं। यही वो मकाम था जहां कुर्बानी अल्लाह को इतनी पसंद आई कि क़यामत तक के लिए उसे सुन्नत करार दे दिया गया। बेकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत करके मदीना आए तो 2 हिजरी में अल्लाह ने मुसलमानों को साल में 2 ईदें दी, ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा। ईद उल अधा हर साल इस्लामी महीने ज़ुल्हिज्जा की 10 तारीख को मनाई जाती है। ये वही दिन है जब दुनिया भर से लाखों हाजी मैदान अरफात से वापस आकर मीना में कुर्बानी करते हैं। जो लोग हज पर नहीं होते वो अपने शहरों और मुल्कों में कुर्बानी करते हैं। कसर लोग समझते हैं कि ईद का मतलब सिर्फ गोश्त खाना है। नहीं, कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है, अल्लाह को ना तुम्हारी कुर्बानी का गोश्त पहुंचता है न खून, बल्कि उसे तुम्हारा तकवा पहुंचता है। यानी असल चीज नीयत और अल्लाह का डर है। इस ईद के 3 बड़े सबक हैं। पहला सबक फरमानबरदारी का है। हज़रत इब्राहीम ने हमें सिखाया कि अल्लाह का हुक्म हर रिश्ते, हर ख्वाहिश से बड़ा है। दूसरा सबक कुर्बानी का है। कुर्बानी सिर्फ जानवर की नहीं होती, अपनी अना, अपना वक्त, अपना पैसा, अपनी नींद भी अल्लाह के लिए कुर्बान करना असल कुर्बानी है। तीसरा सबक ईसार और तकसीम का है। इसीलिए कुर्बानी के गोश्त के 3 हिस्से किए जाते हैं। एक हिस्सा अपने घर के लिए, एक रिश्तेदारों और दोस्तों के लिए और एक हिस्सा उन गरीबों के लिए जो सारा साल गोश्त नहीं खा पाते। ईद अल अधा हमें सिखाती है कि जब हम अल्लाह पर भरोसा करते हैं तो वो हमारे लिए रास्ते खुद बना देता है। हज़रत इब्राहीम की छुरी नहीं चली, लेकिन उनकी नीयत कामयाब हो गई। आज हमें भी अपनी ज़िंदगी में छोटी छोटी कुर्बानियाँ देनी है। किसी का दिल न दिखाना भी कुर्बानी है, झूठ छोड़ देना भी कुर्बानी है, किसी गरीब की मदद कर देना भी कुर्बानी है। तो इस ईद पर सिर्फ जानवर कुर्बान न करें, अपनी नफरत, अपना गुस्सा, अपनी बुरी आदतें भी अल्लाह की राह में कुर्बान करें। यही ईद उल अज़हा का असल पैगाम है। आप सबको दिल से ईद उल अज़हा मुबारक।